So a very good morning to all of you guys. Welcome back once again to the session of government schemes. In the last session, we have discussed a very important scheme, jiska naam tha Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana. And in today's session, I will bring to you another very important scheme, jiska naam hai Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. So ye scheme guys kafi news mein rehti hai, kafi vivadon mein bhi rahi hai ye scheme. Kai sarkaron ne iske bare mein acha kaha, kai sarkaron ne kharab kaha. और इस स्कीम से काफी बार क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है एग्जाम में. सो इन टुडे सेशन वी विल डिस्कस द स्कीम इन डिटेल. ओके, बट बिफोर वी बिगिन डू सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन एंड आल्सो यू कैन जॉइन द टेलीग्राम ग्रुप फॉर डेली क्विजेस. ओके, एंड दिस इज द स्कीम दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस टुडे, महात्मा गांधी नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम विच इज गवर्न्ड बाय महात्मा गांधी नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट, जिसको हम शॉर्ट में मनरेगा भी बोलते हैं. And don't confuse between MNREGA and MNREGA. MNREGA is an act and MNREGS is the scheme. Okay, and this scheme is governed by this act that was enacted in the year 2005. But this MNREGS came into force in 2006. Okay, the act tha wo 2005 mein pass hua tha, but the scheme, MNREGA scheme, that came into force in the year 2006. Okay. So, आपको एक चीज तो मैंने अभी बता दी, 2005 was the launch year, while it came into force in 2006. Okay. So, let us guys first try to simplify the objective of the scheme. What is the objective? And first, we are doing those things that you can do effortlessly. Okay. So, Mahatma Gandhi, we all know, national, we all know, there are two important words here, rural and employment. So, rural means what? This scheme is for rural areas. Okay. And employment का मतलब हम सब जानते हैं, that this scheme is all about providing employment. So, iska matlab bilkul clear hai that this scheme is for providing employment in the rural areas. Okay. So, is scheme ka objective to bilkul clear hai. Agar aap se maan lo koi passage aata hai, theek hai, aur us passage mein ye given hai that there is a scheme under which employment is provided in the rural areas. To aap seedha jaldi se mark kar denge, yes, the scheme is MNREGA scheme. Okay. So, the objective is to enhance the livelihood in rural areas by providing 100 days of work in a year. ये बहुत ज़्यादा important है, इसमें कितने दिन के काम दिया जाता है? 100 days of employment in every financial year to that adult member family who is willing to do unskilled manual work. Okay, unskilled manual work. कुछ कुछ एक एक word पे आपको ध्यान देना है यहाँ पे. Unskilled है work. और वर्क कैसा है? मैनुअल. मैनुअल वर्क का मतलब यह है दैट देर आर नो मशीनरीज इन्वॉल्व. ओके, एंड इसके अलावा जो डेज हैं वो कितने हैं? 100 है. और किसको मिलेगा ये वर्क? एडल्ट मेंबर को. ओके, एडल्ट मेंबर को ये वर्क मिलेगा. ये जो वर्क है ये प्रोवाइड कराया जाएगा इन द रूरल हाउस होल्ड. ओके, सो गाइस दिस इज द ऑब्जेक्टिव. सो ऑब्जेक्टिव में तीन चार चीजों का आपको ध्यान रखना है. पहली चीज ये दैट इट इज फॉर द रूरल एरियाज फॉर प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट ऑफ 100 डेज. और ये जो एम्प्लॉयमेंट है ये कैसा होगा? अनस्किल्ड होगा. और दूसरी चीज ये कि ये जो वर्क होगा, ये जो एम्प्लॉयमेंट होगा, ये कैसा होगा? मैनुअल का होगा, मतलब इसमें कोई भी मशीनरी इन्वॉल्व नहीं होगी. ओके, सो आपको मान लो कि यही पैसेज आ जाए गिवन में, मतलब आपको एक क्वेश्चन है जिसमें एक पैसेज गिवन है कि देर इज अ स्कीम अंडर विच 100 डेज ऑफ एम्प्लॉयमेंट इज प्रोवाइडेड टू एडल्ट मेंबर ऑफ एनी फैमिली एंड दैट वर्क इज अनस्किल्ड एंड मैनुअल. तो आपको जल्दी से आपको समझ में आ जाना चाहिए दैट द स्कीम इन दिस पैसेज वी आर टॉकिंग अबाउट इज व्हाट? मनरेगा. ओके, सो आई होप गाइस द ऑब्जेक्टिव इज क्लियर. एंड सिंस वी आर टॉकिंग अबाउट द रूरल पीपल, ओके, सो वी आर टॉकिंग अबाउट द रूरल एरियाज, सो द स्कीम मस्ट बी इंप्लीमेंटेड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट विच इज हेडेड बाय मिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर, हु इज ऑल्सो द मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर एंड फार्मर्स वेलफेयर एंड नाउ ही इज ऑल्सो द मिनिस्टर ऑफ फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज. He is also the Minister of Food Processing Industries because Harsimrat Kaur Badal ne jo hai wo resign kar diya hai. Alright. And it was launched guys, jo NREG Act hai, National Rural Employment Guarantee Act, it was enacted in the year 2005, but this scheme came into force in the year 2006. Okay. And coverage ki baat karein, to isme koi bhi aapko coverage yaad rakhne ki koi zarurat nahi hai because this scheme covers entire country, केवल उन इलाकों को छोड़ के जहां पे 100% अर्बन पॉपुलेशन है. तो क्या आपको ये याद रखने की जरूरत है? नो, क्योंकि ये जो स्कीम है किसके लिए? रूरल पीपल के लिए, रूरल एरियाज के लिए. सो अगर कोई ऐसा स्टेट है, अगर कोई ऐसा इलाका है जहां पे पॉपुलेशन पूरी की पूरी अर्बन है, तो ऑब्वियसली वहां पे ये स्कीम लागू नहीं होगी. ओके,
एंड दीज आर सम गाइस बेसिक फीचर्स ऑफ द एक्ट एंड दीज आर द थिंग्स दैट यू हैव टू रिमेंबर. ये चीज आपको याद रखनी पड़ेगी एंड दीज आर इम्पोर्टेंट बिकॉज डायरेक्ट और सिंपल क्वेश्चन मनरेगा में से काफी बार पूछा जा चुका है. सो इट्स टाइम कि इसमें से कुछ बेसिक और इसका कुछ डीप क्वेश्चन पूछा जाए. ओके, सो डीप क्वेश्चन का आंसर करने के लिए हमें एक्ट के फीचर्स पता होने चाहिए. ऑलराइट, सो द अडल्ट मेंबर्स ऑफ अ रूरल हाउसहोल्ड में अप्लाई फॉर द रजिस्ट्रेशन टू द लोकल ग्राम पंचायत. यानी कि रजिस्ट्रेशन के लिए हमें कहाँ जाना पड़ेगा, लोकल ग्राम पंचायत के लिए के पास जाना पड़ेगा. यहाँ पे आपको कंफ्यूजन कंफ्यूज किया जा सकता है बाय प्रोवाइडिंग अदर ऑप्शंस लाइक एसडीएम ऑफिस, डीएम ऑफिस, ऑलराइट, इस ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर के पास जाना है या कहाँ जाना है. सो रिमेंबर यू हैव टू मूव टू द लोकल ग्राम पंचायत फॉर द रजिस्ट्रेशन अंडर द मनरेगा वर्कर्स. एंड द ग्राम पंचायत आफ्टर ड्यू वेरिफिकेशन विल इश्यू अ जॉब कार्ड विद इन द 15 डेज ऑफ एप्लीकेशन. आपके एप्लीकेशन के 15 दिन के अंदर अंदर आपको जॉब कार्ड मिल जाएगा और जब आपने एप्लीकेशन दी है उसके 15 दिन के अंदर अंदर एम्प्लॉयमेंट विल बी प्रोवाइडेड. ओके, एम्प्लॉयमेंट विल बी प्रोवाइडेड विद इन द 15 डेज ऑफ एप्लीकेशन, अदरवाइज यू विल गेट द अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस. ओके, अगर आपको 15 दिन के अंदर अंदर एम्प्लॉयमेंट नहीं मिला तो आपको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मिलने लगेगा. अदर देन दिस द वर्क विल बी प्रोवाइडेड विद इन 5 किलोमीटर रेडियस. आपका जो घर है, ओके, जो भी मनरेगा वर्कर का जो घर होगा वहां से 5 किलोमीटर रेडियस तक, जो विलेज होगा वहां से 5 किलोमीटर के रेडियस के अंतर्गत ही जो वर्क है दैट विल बी प्रोवाइडेड. अदरवाइज 10% ऑफ द वेज रेट इज प्रोवाइडेड. जैसे मान लो कि अगर ये मेरा विलेज है, यहाँ से 10 किलोमीटर दूर अगर मेरे को कोई वर्क मिला तो मेरे जो वेज रेट जो भी है मेरा उसका 10% एक्स्ट्रा. सपोज अगर मेरे को 200 रुपए वेज मिलता है तो मुझे कितना मिलने लग जाएगा, 220 रुपए. ऑलराइट, एंड द नेक्स्ट प्रोविजन इज वेजेस आर टू बी पेड अकॉर्डिंग टू द मिनिमम वेजेस एक्ट ऑफ 1948 एंड दीज वेजेस आर टू बी डिसाइडेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट हर फाइनेंशियल ईयर में. जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, गाइस आई होप द वॉइस इज क्लियर, यस, जो हर फाइनेंशियल ईयर से पहले जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो वेजेस अनाउंस करती है. ओके, अंडर द मिनिमम वेजेस एक्ट ऑफ 1948 एंड द वेरी इंपॉर्टेंट प्रोविजन ऑफ दिस एक्ट इज दैट द एटलीस्ट 1/3 बेनिफिशरीज ऑफ दिस स्कीम शुड बी वुमेन. वर्क साइट फैसिलिटीज प्रोवाइड कराई जाएंगी लाइक क्रेच होना चाहिए, ड्रिंकिंग वाटर होना चाहिए, शेड्स होने चाहिए प्रॉपर, ताकि जो ह्यूमन एस्पेक्ट है ऑफ द मनरेगा लेबर्स उसको कवर अप किया जा सके. एटलीस्ट 50% ऑफ वर्क विल बी अलॉटेड टू ग्राम पंचायत फॉर एग्जीक्यूशन. 50% वर्क किसको मिलेगा, कम से कम ग्राम पंचायत को मिलेगा कि आप ही का ड्यूटी है ये, आप एग्जीक्यूट कराओगे. ओके, एंड द सेंट्रल गवर्नमेंट बियर्स द 100% वेज कॉस्ट ऑफ अनस्किल्ड मैनुअल लेबर. पूरा का पूरा जो वेज कॉस्ट है दैट इज टू बी बियर्ड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट. वाइल जो अगर हम मटेरियल कॉस्ट की बात करें तो वो कितना सेंट्रल गवर्नमेंट बेयर करेगी, 75%, वाइल रेस्ट 25% विल बेयर बाय द यू नो रेस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट्स. ओके, इसमें सोशल ऑडिट का प्रोविजन है दैट इज टू बी डन बाय द ग्राम सभा. मिनिमम एवरेज वेज जो है दैट इज नाउ ₹202. जो एवरेज वेज है हमारे देश में ऑफ द मनरेगा वर्कर्स इज हाउ मच, ₹202. अर्लियर इट वॉज 182 बट इन द आत्मनिर्भर पैकेज इट वॉज इंक्रीज टू 202. ओके, वेज रेट्स आर नोटिफाइड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट एज आई टोल्ड यू एंड इन ड्रॉट हिट एरियाज 150 डेज ऑफ एम्प्लॉयमेंट इज प्रोवाइडेड. जो भी ड्रॉट हिट एरियाज होते हैं वहां पे कितने दिन का एम्प्लॉयमेंट होता है, 150 डेज का. ओके, सो दीज आर सम बेसिक फीचर्स ऑफ द एक्ट एंड मनरेगा वॉज इन न्यूज बिकॉज ऑफ लॉट ऑफ रीजंस. बिकॉज अंडर आत्मनिर्भर अभियान एवरेज वेज वॉज इंक्रीज फ्रॉम 182 to 202. ओके, और ये एवरेज वेज है, रिमेंबर, ऐसा नहीं है कि हर स्टेट में 202 रुपए मिलेंगे, ऐसा नहीं होता. हर स्टेट का वेज रेट अलग अलग होता है, दैट इज टू बी नोटिफाइड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट. ₹61,500 crores वर एलोकेटेड इन दिस ईयर्स बजट 2020-21 और इसके अलावा 40,000 करोड़ रुपए जो है वो एलोकेट किए गए अंडर द आत्मनिर्भर अभियान. एंड आप सबने सुना होगा कि मनरेगा ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिया ड्यूरिंग द लॉकडाउन. सबसे ज्यादा जो काम ड्यूरिंग द अनलॉक फेज, जब अनलॉक होना स्टार्ट हुआ तो सबसे ज्यादा जो वर्क था वो मनरेगा के पास आया. मनरेगा के सारे रिकॉर्ड टूट चुके हैं एंड द बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट इन प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट अंडर मनरेगा इज उत्तर प्रदेश, जिसने मोर देन 57 लाख एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराया है. ऑलराइट, सो गाइस दैट वाज अबाउट द स्कीम. आई होप ये स्कीम आपको क्लियर है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट स्कीम एंड इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन. एंड नाउ लेट्स डिस्कस सम क्वेश्चंस दैट कैन बी आस्क्ड इन योर एग्जाम. So which ministry is implementing the scheme Manrega? So the ministry, guys, is very easy. The Ministry of Rural Development is implementing the scheme Manrega. Okay. And question number 2 is,
Ramesh is a Manrega worker in Bihar where wage rate is rupees 200. He is assigned a work at a place which is 10 किलोमीटर फ्रॉम हिज होम. और अभी हमने पढ़ा था कि अगर 5 किलोमीटर से ज्यादा, 5 किलोमीटर के रेडियस से ज्यादा अगर यू नो अगर वर्क प्रोवाइड कराया जाता है देन 10% एक्स्ट्रा मिलेगा ऑफ द वेज रेट. ओके, सो हाउ मच टोटल वेज ही विल गेट? सो हिज बेसिक वेज इज हाउ मच? 200. 200 का 10% इज वॉट? 20. सो ही विल गेट हाउ मच? रुपीज 220. सो ऑप्शन सी विल बी द करेक्ट आंसर. ही विल गेट 10% एक्स्ट्रा ऑफ हिज वेज रेट, विच मीन्स रुपीज 220 विल बी द करेक्ट आंसर. एंड द क्वेश्चन नंबर थ्री इज हाउ मच रिजर्वेशन इज प्रोवाइडेड टू वुमेन अंडर मनरेगा? सो 1/3 ऑफ द टोटल बेनिफिशियरी शुड बी वुमेन. सो 33% विल बी द करेक्ट आंसर. व्हाट इज द एवरेज वेज अंडर मनरेगा? सो एवरेज वेज गाइस हैज बीन इंक्रीज फ्रॉम अर्लियर रुपीज 182 टू 202 अंडर द आत्मनिर्भर पैकेज. सो ऑप्शन सी रुपीज 202 विल बी द करेक्ट आंसर. एंड द क्वेश्चन नंबर फाइव विच इज द वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. ये क्वेश्चन आपके इस साल अगर कोई भी एग्जाम होगा तो उसमें जरूर पूछने वाले हैं. सो हाउ मच अमाउंट इज एलोकेटेड टू मनरेगा इन बजट 2020-21? सो इन बजट 2020-21 इट वॉज 61,500 करोर एंड अदर देन दिस 40,000 करोर इन द आत्मनिर्भर पैकेज. ओके, सो मोर देन 1 लाख करोर इस साल के लिए एलोकेट कर दिया गया है अंडर द स्कीम मनरेगा. ओके एंड गाइस दैट्स इट फॉर द सेशन टुडे. आई होप आपको ये स्कीम क्लियर है एंड आपको दोबारा से स्कीम पढ़ने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी. मिलते हैं अगले हफ्ते दो नई स्कीम के साथ. तब तक के लिए देखते रहिए anujindal.in. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस.